हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ अनिंद्या फ्रॉम EME टेक्नोलॉजीज। और आज हम बनाने वाले हैं एक सोल्डरिंग आयरन, एक पेंसिल, सिंपल पेंसिल की मदद से। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा कि हमने कैसे एक पेंसिल की मदद से सोल्डरिंग आयरन बना दिया। और ये आप कहीं भी ले जा सकते हैं क्योंकि इसमें हमने एक रिचार्जेबल बैटरी यूज़ किया है। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है EME टेक्नोलॉजीज़ को, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।